एक हरे भरे जंगल में एक बहुत ही दयालु पांडा रहता था। वो बड़ा था, लेकिन उसका दिल उससे भी बड़ा था। एक साल जंगल में भयानक सूखा पड़ गया। पेड़ सूखने लगे और जानवर भूखे रहने लगे। पांडा ये सब चुपचाप देख रहा था। वो सोच रहा था, सबकी मदद कैसे करूं? तभी पांडा को एक अच्छा विचार आया। अगर सब थोड़ा थोड़ा मिलाएं, तो सबका पेट भर सकता है। पांडा ने जंगल के सभी जानवरों को बुलाया और प्यार से बोला, जो भी थोड़ा सा अनाज हो ले आओ। किसी ने चावल दिया, किसी ने दाल, किसी ने सब्जी और किसी ने पानी। पांडा ने सब मिलाकर एक बड़ी सी खिचड़ी पकाई। खुशबू पूरे जंगल में फैल गई। खुशबू सूंघकर जानवर दौड़ते हुए आ गए। सबके चेहरे पर मुस्कान थी। पांडा ने सबको पंक्ति में बैठाया और प्यार से खिचड़ी परोसी। सबका पेट भी भर गया और दिल भी। शेर ने आगे आकर कहा, आज हमें खाना ही नहीं, एकता की ताकत मिली है। उस दिन जंगल ने सीखा, जब सब मिलकर बांटते हैं तो कोई भूखा नहीं रहता। और पांडा सबका दोस्त बन गया। मिल बांटकर खाने से खुशियां बढ़ती है।